हाय फ्रेंड, मैं कृष्णा एक्यूप्रेशर थेरेपिस्ट फ्रॉम कटिहार। साथियों, आज जो हम आपको बताने जा रहे हैं वह है किसी भी मेल हो या फीमेल हो या बच्चे हो या बूढ़े हो, घुटनों में कट-कट की आवाज़ आना, यानी नी क्रैकिंग साउंड ट्रीटमेंट। तो इस ट्रीटमेंट को जो आज हम आपको बताने जा रहे हैं वह कलर थेरेपी और सुजोग थेरेपी के माध्यम से बता रहे हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कलर थेरेपी। कलर थेरेपी का प्रयोग किस जगह करना है तो उसे मैं पहले से इंडिकेट करके रखा हूं अपने फिंगर पे, तो मैं आपको उसे दिखा दूं। जैसे कि ये बाइलेटरल है, दोनों हैंड में करना है, ठीक है। तो किस जगह करना है मैं आपको यह बता दूं। जैसे कि कोई भी कलर, चाहे पेन हो या स्केच पेन हो, रेड पेन से आपको मिडिल फिंगर, ध्यान से देखें, मिडिल फिंगर और थंब के साइड जिधर आपका अंगूठा है उस साइड मिडिल फिंगर के ठीक नाखून से नीचे सबसे लास्ट में कॉर्नर पे, इस जगह आपको रेड पेन से आपको कलर कर देना है। ये इससे कलर कर देना है, ठीक है। सेम उसी प्रकार से दूसरे हैंड में भी अंगूठे के साइड, इस पे ध्यान देना, अंगूठे के साइड, ना कि स्मॉल फिंगर पे। जिधर आपका अंगूठा है उस साइड आपको कलर करना है, वो भी रेड पेन से, ठीक है। इस जगह आपको रेड पेन से कॉर्नर पे करना है। ये ध्यान से देखिए, ये कॉर्नर पे, ठीक। इस पॉइंट का नाम जो है स्टोमक 45। यह जो है आपको बहुत ही कारगर है। इसे आप रेगुलर 10 से 15, 20 दिन, 25 दिन लगातार करें। आपको धीरे धीरे खुद महसूस होगा कि मेरे घुटनों में दर्द जो हो रहा है और कट-कट की आवाज़ जो महसूस हो रहा है वो आपको ठीक हो जाएगा। अब मैं दूसरा जो बता रहा हूँ सुजोग थेरेपी। सुजोग थेरेपी में क्या करना है कि जिस जगह हमने रेड पेन का इस्तेमाल किया है, ठीक उसी जगह आपको क्या करना है, मेथी के दाने का सर्जिकल टेप लगाना है। जो कि मैं पहले भी वीडियो में बता चुका हूँ कि मैं जो भी वीडियो बना रहा हूँ आपको घरेलू उपचार बता रहा हूँ जो कि आपके घर में भी आपका अवेलेबल हो। मेथी के दाने, ये आपका छोटी छोटी मेथी के दाने जो कि आपके रसोई में है, ठीक है। इसे देखें, इसे क्या करना है आपको ठीक इस जगह सर्जिकल टेप के माध्यम से इसे लगाना है। अब जैसे ये मेथी के दाने हैं, सिर्फ एक लगाना है जिस जगह हमने रेड पेन लगाया। इस तरह से आपको लगा के रख लेना है। ठीक उसी प्रकार से आपको दूसरे फिंगर में, यानी दूसरे हैंड में आपको लगाना है। इस तरह से, ठीक है। ये आपको दोनों हैंड में प्रयोग करना है और आप देखेंगे कि बहुत जल्द ही घुटनों की कट-कट की आवाज़ में आपको 100% रिलीफ मिलेगा, ठीक है दोस्तों। और जितने भी मेरे नए और पुराने, जितने भी मेरे प्यारे सगे संबंधी हैं जो मेरे यूट्यूब वीडियो को देख रहे हैं, और मेरे चैनल का नाम है एक्यूप्रेशर कृष्णा कांत, आप इसे लाइक और सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को शेयर करें।